कॉमन कफ कोल्ड, जैसे वेदर चेंज होता है तो कफ कोल्ड की प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाती है। तो हमारे थंब के जहाँ पे हमारा ये नेल्स स्टार्ट हो रहा है, एक पॉइंट तो हमारा यहाँ पे आएगा, पॉइंट बाइलेटरल है, दोनों हाथों में इसका ट्रीटमेंट होगा। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे सिडेशन और टोनिफिकेशन मैग्नेट, जो एक तरफ से येलो होती है और एक तरफ से वाइट। तो जो हमारा वाइट पार्ट है वो हमारा स्किन को टच करेगा और येलो हमारा विजिबल होगा। इस तरीके से बोथ हैंड ये ट्रीटमेंट होगा। और इसके साथ एक पॉइंट और आएगा, ये हमारा जो हमारी रिस्ट है, आप यहाँ देखेंगे तो जो है ये हमारी बाहर एक बोन निकली हुई है, ये इस जगह पॉइंट का नाम है LU7। ये पॉइंट आपको देना है बोथ हैंड, बायलेटरल होगा ये भी। इस पे भी आपको मैग्नेट अप्लाई करनी है, चक्रा मैग्नेट। ये पॉइंट हमारा सिडेट होगा इस तरह से, बोथ हैंड ये ट्रीटमेंट होगा। 7 से 8 घंटे आप मैग्नेट अप्लाई कीजिए, कोल्ड कफ के लिए बहुत अच्छा ट्रीटमेंट है। थैंक यू।